हेलो बंधुरा, आज दिखाएंगे पानी गर्म करने वाला बॉयलर कैसे बना सकते हो 5 मिनट। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। ऐसे 2 लक्कर का पीस काटना है। एक में लगा दे कील से, तो ऐसे 2 काटना है और एक लंबा वाला इस तरीके से लगाना है। तो चलो हम लगा लेते हैं। लगाने के लिए एक कील का मदद लूँगा। इस तरीके से लग गया। इसमें बॉयलर का स्प्रिंग घुसाने के लिए छेद करना पड़ेगा। तो एक में मैं छेद कर रखा हूँ, 2 छेद पॉइंट के लिए बना रखा है कोने में छोटा, और ये बड़ा बड़ा 4 छेद ये बॉयलर स्प्रिंग घुसाने के लिए। चलो हम छेद कर लेते हैं इसको। छेद करने के लिए ड्रिल मशीन यूज़ करना पड़ेगा। आप ड्रिल मशीन नहीं है तो आपके पास तो और भी कोई चीज़ का मदद से कर सकते हो। दो छेद हो गया और 2 करना है। चलो हमारा छेद हो गया। तो अभी किस तरीके से स्प्रिंग घुसाना है पहले आप देखो। इसको पॉइंट के लिए इधर छोड़ दो। नॉर्मल हमने लगा दिया इसको। देखते कितना लंबाई चाहिए इसका। लंबा कर लेते हैं इस तरीके से।
प्रकार इसको घुसाओ। हो गया इसको। बॉल का स्प्रिंग इस तरीके से जुड़ा जाता है। तो चलो हम जोड़ देते हैं इसको। फिर पानी गर्म करके भी दिखाऊंगा। जो तार ले रखा हूँ उसको लगाना है। दो छेद है इधर देखो, एक छेद से आएगा स्प्रिंग और एक छेद में नाट घुसाना है इस तरीके से। बढ़िया कर दो, इसमें लूज नहीं होना चाहिए। लूज होगा तो फिर फायरिंग होगा, आग जलेगा, आग जलते जलते चिंगारी पैदा होती है तो फिर तार टूट जाएगा। तो इसलिए लूज रखना नहीं है। हम लूज नहीं रखेंगे। सेम तरीका से इसको भी लगाना है।
गया, खून निकल गया, कोई बात नहीं, चलो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना और सब्सक्राइब करने में भूलना नहीं है। इस तरीके से और वीडियो मिलने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलो दोस्तों, अच्छा रहो, खुश रहो, बाय। वीडियो इधर ही ख़त्म करते हैं। देखो दोस्तों, मैं 250 वोल्ट में दे रखा हूँ एक अभी शुरू हो गया गर्म होना, कुछ टाइम बाद उबलने लगेगा, तुम लोग देखते रहो। एक दो बूंद करके उगलना शुरू हो गया। देखो अपना बॉयलर कैसे वर्क कर रहा है, बहुत अच्छा है। आप भी ऐसे करके 20-30 रुपए में आप भी बना सकते हो घर में। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना और सब्सक्राइब करने में भूलना नहीं है। इस तरीके से और वीडियो मिलने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलो दोस्तों, अच्छा रहो, खुश रहो, बाय। वीडियो इधर ही ख़त्म करते हैं।